गांडू रोड बना के रख दिया यार, पानी करके रखा हुआ है गंद डाल के। फाइनली भाई, फाइनली काम हो गया, शुक्र है भाई। अभी हेलो एवरीवन, दिस इज राजन। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ सारे बढ़िया होंगे एंड स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और टाइम है फिलहाल 10:46 निकल चुके हैं अभी फिलहाल इसका काम करवाने के लिए, जो कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में वही बता के रखा था कि इसका जो टैप इट और जो टाइमिंग है क्या पता वो आवाज़ कर रही हो, ऐसा मैकेनिक का कहना था। तो मैं वही करवाने जा रहा हूँ। आपको पता है फैन में भाई कितनी गंदी आवाज़ आ रही है, घड़ घड़ की। तो वही सही करवाने जा रहा हूँ। क्या पता भाई सस्ते में निपट जाएगा, ठीक हो गया तो सही है, नहीं तो फिर कंपनी लेके जाएंगे। तो मैंने भाई काफ़ी सारे मैकेनिक अपने जो आसपास थे भाई उनको दिखाया था, तो काफ़ी लोगों ने भाई मना कर दिया था। एंड एक बंदा जो हमारे घर के पास में था तो उसने कहा था कि भाई कोई बात नहीं हम कर देंगे। तो उसने देखते ही भाई सबसे पहले यही दो बात बोली कि या तो टैप इट लूज है और टाइमिंग आउट है। ये दो चीज़ें उसने भाई कही मेरे को। तो मेरे को भी लगा कि हाँ भाई क्या पता हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने भी देखी है, उसमें भी भाई यही प्रॉब्लम बता रहे हैं। तो उसने कहा कि सही कर देंगे, 250-300 रुपये लगेंगे। अगर वही रिपेयर हो गया तो उतने में हो जाएगा, अगर नया डलेगा तो फिर 1000 रुपये के आसपास क्या लगेगा। तो मैं कहा चलो अगर इसको वैसे सही करा के देखते हैं, अगर इतने में सही हो गया तो बढ़िया है, नहीं तो फिर कंपनी लेके जाएंगे अगर पार्ट्स चेंज होने होंगे तो। भाई यार ये क्या रोड, गांडू रोड बना के रख दिया यार, और पानी करके रखा हुआ है गंद डाल के। तो चलते हैं अभी फटाफट से मैकेनिक के पास और खुलवाते हैं भाई इंजन इसका। और मैंने सोचा कि भाई मैकेनिक आगे का हेड खोल के टैप इट और टाइमिंग सेट करेगा, लेकिन भाई ने तो कुछ और ही भाई जुगाड़ कर दिया उसमें। तो आप लोग वीडियो देखो तभी आपको भी पता लगेगा। बाकी जो भी किया ठीक ठाक किया, मेरी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई है भाई। जो कि घड़ की आवाज़ थी फैन में से वो ख़त्म हो गई, लेकिन जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम वो अभी तक सही नहीं हुई है, तो उसका कुछ कराना पड़ेगा। बाकी देखते हैं। बाकी नहीं खराब है, मतलब खराब है वो ना कि अंदर चल जाए फिर बाहर ना आए। मैंने खराबी है कि मैं काम ना बदे बस मैं जी तो कुछ होगा तो नहीं, नुकसान तो नहीं ना होगा? नट वेल्डिंग करा रहे थे? नहीं कुछ नहीं होगा, टेंशन ना ले। तो इसका टेंशनर अभी निकाला हुआ है जैसे कि आपने देखा, और कह रहे वेल्डिंग करा रहा है। मेरे को भाई डर लग रहा है कोई काम खराब ना हो जाए। बाकी करके आने तो क्या पता, कह रहे वो लूज़ है, वेल्डिंग करा देंगे ना सही हो जाएगा। मैं कहा नहीं तो नमक डाल दो, कहते नमक की लोड नहीं है, वही सही हो जाएगा। मैंने कहा देखो काम मत बढ़ाना मेरा, कहते नहीं टेंशन मत लो नहीं बढ़ाएंगे। मैं फर्स्ट टाइम सर्विस करा रहा हूँ इंजन की, इसलिए मेरे को डर सा लग रहा है। बाकी एक बार होके आने दो, देखते हैं क्या होता है, थोड़ी देर बाद देखते हैं। अभी तो फिलहाल खोल के रखा हुआ सारा कुछ। ये है वेल्डिंग, कोई अगे प्रॉब्लम तो नहीं ना? आ जरा साइड तो कट दे हैं ये टूटे टाटे ना अंदरों वेल्डिंग चलो ला दो। फोन नहीं छूगा बैज में ना
हो गया ज़्यादा। फाइनली भाई, फाइनली काम हो गया, शुक्र है भाई। अभी आपको आवाज़ सुना था भाई, बहुत मस्त हो गई भाई, एकदम जैसे नवा था ना वैसे का वैसा हो गया। जुगाड़ था बट काम हो गया भाई, दिखाता हूँ आपको। तो ये चेक करो भाई, एकदम पहले जैसा हो चुका है साउंड, एकदम मस्त भाई, मस्त। सो फाइनली भाई प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुकी है। जो हल्के फुल्के मैंने टक की वो तो चलो कोई बात नहीं, मतलब ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल सी है। बाकी पिकअप वगैरह में कोई फ़र्क नहीं ज़्यादा, जैसा है पिकअप वगैरह ओके रिपोर्ट है, सारा कुछ सही है। बस मेरा जो कान था, ना ही पावर लैग ना ही कुछ है, पिकअप वगैरह पावर एकदम सब कुछ ओके, जैसे पहला था वैसा का वैसा ही है। बस मेन था जो कि आवाज़ कम हो चुकी है, वो सबसे बेस्ट काम हुआ है। तो ऐसा जुगाड़ भाई पहली बार मैंने देखा है, और मुझे डर भी लग रहा था करवाने में, मैं कहा शायद कम बढ़ ना जाए, बट चलो अच्छा वो जो भी हुआ हो चुका है फाइनली। अब आगे देखते हैं कितना दिन तक ये चलता है। बाकी आज की वीडियो में तक, वीडियो पसंद है वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर देना, चैनल पर गाइस नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी और मस्त वीडियो, तब तक के लिए